Hello and a very warm welcome to this virtual session of MSME National Summit Season 3. Micro, small and medium enterprises are considered to be the backbone of the Indian economy and they contribute majorly on many fronts. Phir chahe wo GDP ho, ya exports, ya fir employment ka front. आज के सेशन में हम इसी अहम क्षेत्र की पल्स को समझने की कोशिश करेंगे। इस बदलते दौर में कैसी स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट करनी होंगी, इस पर फोकस करेंगे और न्यूर अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर करेंगे। आई एम हैप्पी टू वेलकम उपकार सिंह आहूजा साहब, प्रेसिडेंट CICU। सर, आपका शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए आहूजा साहब, धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर अरुण अग्रवाल, एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट 14। सर, आपका भी शुक्रिया डॉक्टर अग्रवाल हमें ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू साहब। साथ ही हमारे साथ मौजूद है मैडम के रमा देवी, प्रेसिडेंट ऑफ एलीन। थैंक यू मैम फॉर बीइंग पार्ट ऑफ दिस सेशन। आइए बातचीत के सिलसिले को सीधे शुरू करते हैं। उपकार साहब, सबसे पहले सर हम आपके पास आना चाहेंगे। सर, आप हमें ये बता सकें, आपके यहाँ पर जो MSMEs हैं बड़ी संख्या में, आप बिजनेस सेंटिमेंट्स को इस समय कैसे देख रहे हैं? आपको इस मौजूदा दौर में इंडस्ट्री से किस तरह का फीडबैक मिल रहा है? देखिए, अभी जो इंडस्ट्री का दौर चल रहा है, लुधियाना इज होम फॉर MSME। देर आर मोर देन 75,000 रजिस्टर्ड MSME, बट आई थिंक वी आर प्रोड्यूसिंग नंबर ऑफ कंपोनेंट्स हियर, डिफरेंट वैरायटी, डिफरेंट प्रोडक्ट्स, बट देर आर फ्यू फैक्टर लाइक इंडियन इकोनॉमी इन फ्यू सेक्टर इज नॉट अप टू मार्क। और जो हमारी एक्सपोर्ट है बिकॉज ऑफ रशिया यूक्रेन वॉर एंड रिसेशन इन यूरोप US, slow down, that is affecting the industry in this area. So, and one more point is availability of liquidity and support by the banks. That is also not up to mark. So, here the people are very hardworking and skilled. We can beat any country provided we are giving certain facilities or we need a hand-holding. So, I think export from this region can be multifold. Right, sir. मैडम रमा देवी, आप हमें बता सके, मैम हम देख रहे हैं ई कॉमर्स जो है वो काफ़ी न्यूर अपॉर्चुनिटीज खोल रहा है स्मॉल बिजनेसेस के लिए। आप जिस तरह से वेमेन ऑन्टरप्रेन्योर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, व्हाट इज योर असेसमेंट, हाउ ई कॉमर्स इज हेल्पिंग ऑन्टरप्रेन्योर्स फ्रॉम लोकल टू ग्लोबल चेन? मैम, what we feel is that it's a game changer, that e-commerce introduction to the businesses, particularly to small and medium enterprises, micro and small and medium enterprises. A lot of women entrepreneurs, in fact, you know, took advantage during the COVID period thanks to the e-commerce. But still, a lot need to be done. The introduction of ONDC platform is a great move from Government of India, which will give equal footing. But when we talk about e-commerce, everything is digitalization, which requires a proper training also. There should be a training which need to be accessible to the rural women, because they take advantage. And the other aspect is the logistic issues, which, you know, need to be addressed. And it is not that one product, two products they have want to sell. They want to sell in bulk. Those are the issues which are affecting this sector. I think it is starting, but physical and digital both are required for marketing. This is what we need to understand. Participation in exhibitions and making it presence in e-commerce. It's not only e-commerce, providing the infrastructure, it is enabling them to get into e-commerce is a big issue, like giving the content, putting the trademark and building up their capacities is very important. So there the government needs to play a very big role. राइट मैम, जिस तरह से आपने बताया उन्हें हैंड होल्डिंग की रिक्वायरमेंट है, पूरा इकोसिस्टम उस तरह से सपोर्टिव हो ताकि वो इन अपॉर्चुनिटीज के लिए बढ़ सकें। अरुण जी, हमने जिस तरह से लुधियाना से मूड को समझा, वहाँ काफ़ी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, मैम ने बताया विमेन एंटरप्रेन्योर्स एंड ओवरऑल मूड के बारे में। सर, आपके यहाँ पे बड़ी संख्या में ट्रेडर्स हैं, आप ये बता सकें इस डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के इस दौर में जो माइक्रो उद्यमी हैं उन्हें किस तरह के सपोर्ट की ज़रूरत आपको लगता है वहाँ पर है? आपका क्या आंकलन है सर, डॉक्टर साहब? बिल्कुल सर चंदा जी, सबसे पहले तो मैं GTV का धन्यवाद करना चाहूँगा, जी ग्रुप का, कि उन्होंने इस तरह के मुद्दे बराबर उठाते रहते हैं। जैसा आपने प्रश्न किया MSME सेक्टर के लिए सबसे ज़रूरत है आज के दिन
क्योंकि 6.5 करोड़ से ज़्यादा एमएसएमई सेक्टर ऑलरेडी रजिस्टर्ड है और अनऑर्गेनाइज मिला दे तो 10 करोड़ से ऊपर ऐसी संख्या हो जाती है। ऐसे में फास्टेस्ट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। जो आज एक कॉमन आदमी रजिस्ट्रेशन के लिए भी जाता है, चाहे जीएसटी का रजिस्ट्रेशन हो, चाहे इलेक्ट्रिक बिल हो, चाहे बैंक अकाउंट खोलने का हो, हर जगह वो सेल्फ परचेज बिल पहले मांगते हैं। अरे फैक्ट्री चालू कर रहे हैं, एमएसएमई छोटी यूनिट चालू कर रहे हैं, ऐसे में उसको सेल्फ परचेज बिल कहाँ से आएंगे, उसमें भी 2-3 महीने लग जाते हैं। आज सिंगल विंडो सिस्टम भी पूरे देश में हर जगह हर स्टेट अपने अपने एक्ट लगा के रखते हैं, लेकिन वो भी फलीभूत नहीं हो पा रहा है। ऐसे में इसको फास्टेस्ट रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। दूसरा बात, एमएसएमई में 2 फैक्टर सबसे ज़्यादा है, फ्यूअल और फाइनेंस। आज फाइनेंस का, बैंक का, इतनी बड़ी बड़ी बातें तो सब होती है, चाहे सेंट्रल हो चाहे स्टेट हो, कि विदाउट कोलेटरल फ्री सिक्योरिटी लोन देंगे, ये देंगे, लेकिन और दूसरी बात, इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा। आज हम वर्ल्ड के 5वीं इकोनॉमी में पहुंच चुके हैं, जीडीपी हमारा 2 लाख करोड़ रुपये से करीब करीब कलेक्शन होने लगा। ऐसे में इंटरेस्ट रेट जो रिवर्स रेपो रेट के बराबर जब तक नहीं आता है, आज वर्ल्ड में कहीं चले 2% की इंटरेस्ट, यार 4% 5% पे अभी भी आज कोई भी बैंक में चले जाएगी 9% 8% या 10% तक भी। मैं मानता हूँ कि बिना उसके रेट ऑफ इंटरेस्ट के लोन अवेलेबल नहीं होता है। दूसरी बात, फ्यूअल जो मेन फैक्टर फैक्ट्री एमएसएमई चलाने के लिए होता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी आती है, इलेक्ट्रिसिटी की रेट और इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन, दोनों चीज को अपने को काउंट करना पड़ेगा कि दोनों इलेक्ट्रिसिटी रेट आज जीएसटी लागू हो गई पूरे देश में। ऐसे में इसको भी जीएसटी में ला दिया जाए। आज हम राजस्थान में रहते हैं, राजस्थान 3rd हाईएस्ट इलेक्ट्रिसिटी रेट हम पे कर रहे हैं, हमारे पड़ोसी राज्य दिल्ली कम बहुत कम कर रहा है। ऐसे में तेरी जीएसटी ला दिया जाए तो हमको कंपटीशन करने में बहुत इजीनेस हो जाएगा। और एमएसएमई के लिए, बैंक फाइनेंस के लिए सबसे बड़ा, तो मैं आपके चैनल के मार्फत सेंट्रल गवर्नमेंट को ये सुझाव देना चाहूँगा कि एमएसएमई क्रेडिट कार्ड इश्यू कर दिया जाए, जिससे ये रोज के लफड़े खत्म हो जाए। जिस तरह किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड है, उस तरह एमएसएमई के लिए एमएसएमई क्रेडिट कार्ड एक आ जाए, तो आज जिससे ई कॉमर्स का या डिजिटाइजेशन का जो फ्रॉड हो रहा है, उसमें भी ये ई एमएसएमई कार्ड डॉक्टर साहब भी साबित होगा, क्योंकि एमएसएमई किसी को भी आज यूपीआई सिस्टम है, यूपीआई डॉक्टर साहब हम आपके पास लौट कर आते हैं, वो सेंट्रलाइज करते हैं, जबकि बिजनेस को रिकॉग्नाइज अभी तक नहीं किया गया, बिजनेस को भी उसमें जोड़ा जाए यूपीए में, तभी ये यूपीआई डिजिटलाइजेशन फ्रॉड के लिए अलग से एक क्राइम ब्रांच बना हुआ है, लेकिन वो इतना इफेक्टिव नहीं है। बिजनेस के लिए स्पेशल क्राइम ब्रांच, साइबर के जो क्राइम होते हैं, क्योंकि ये यूपीआई और ये पेमेंट आज इतने हो रहे हैं, वो पर्सनल तो कर लेते, आज एक केला भी खरीदने जाते हैं, फ्रूट्स भी खरीदने जाते हैं, तो आज डिजिटलाइजेशन युवा क्या डिजिटलाइजेशन स्वेट करके दे देते हैं, लेकिन जितने फ्रॉड के केस हम रोज सुनते हैं, देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, निश्चित रूप से बिजनेस को इसमें जोड़ के। तीसरी, मैं एमएसएमई के लिए मार्केट की उपलब्धता की करूँगा। आज ओपन टेंडर होते हैं, जैसे राजस्थान या कोई भी स्टेट की बात करूंगा, ओपन टेंडर से राजस्थान के पार्टिसिपेट नहीं करके आउट ऑफ राजस्थान उसको टेंडर को ले जाते हैं। लास्ट पॉइंट मैं ये बोल रहा था, एमएसएमई क्रेडिट कार्ड और जो हमारे मार्केट के टेंडर का पॉइंट बोला था, आज टेंडर ओपन टेंडर होते हैं, ओपन एसेस होते हैं, तो जैसे राजस्थान में मैं चूंकि जयपुर का राजस्थान में ब्लॉक, तो यहाँ के टेंडर दूसरे स्टेट के लोग ऑल इंडिया के आके पार्टिसिपेट कर जाते हैं, और ऐसे में इनको फाउंडेशन कर देना चाहिए, सेंट्रल से भी एक एक्ट लाना चाहिए। और तीसरा बात, जो ये इंटरेस्ट रेट और बैंक लोन जो है, उसके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लागू करना चाहिए, इनको बना देनी चाहिए डिस्ट्रिक्ट वाइज, तहसील वाइज, जिससे अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया जाए, एजुकेशन अवेयरनेस प्रोग्राम। आज छोटे बिजनेसमैन है वो समझ नहीं पाते हैं, वो बैंकों के मकर जाल में आज इतने प्राइवेट समझने की कोशिश की है डिफरेंट रीजन में। सर, ये जो इंडस्ट्री है वो किस तरह से गेयर अप कर रही है अब इस नए दौर में स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और खासकर सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करने के लिए कैसे आगे बढ़ा जा रहा है? आहूजा जी, देखिए, हम एसोसिएशन लेवल पे जितने भी मॉडर्न प्रैक्टिस है, ये वो दो तरह की है, एक तो इंडस्ट्री 4.0 है, डिजिटलाइजेशन है, स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग है, उस पर फोकस कर रहे हैं, और दूसरा जो हमारे यहाँ ज़्यादा इंजीनियरिंग इंडस्ट्री है, गारमेंट इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, लीन मैन्युफैक्चरिंग पे हम काफ़ी काम कर रहे हैं। और एक तो हमने लीन मैन्युफैक्चरिंग के क्लस्टर्स बनाए हैं जो जिनमें क्रॉस लर्निंग होती हैं, और जो इन क्लस्टर के थ्रू हम एक जो हमारे सिस्टम को इम्प्रूव कर रहे हैं, उसके साथ ही जो इससे हमारी जितनी भी वेस्टेजेस है इंडस्ट्री में,
उसको कम कर रहे हैं ताकि जो लोकल इंडस्ट्री है उसको हम देखिए दो इशू हैं, एक तो गवर्नमेंट के साथ रिलेटेड इशू है, दूसरी हमारी इंटरनल इम्प्रूवमेंट्स हैं। अगर हम जापान की इंडस्ट्री को देखें या इंडिया की इंडस्ट्री को देखें, जापान में एक आदमी जो बेस्ट है वो 30 मशीनें चलाता, अब इंडिया में आप देखो कि हमने पर मशीन एक एम्प्लॉई लगा रखा है, तो उनको हम कैसे कम कर सकते हैं स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू, इंडस्ट्री 4.0 के थ्रू। तो हमें दो डायरेक्शन में काम करना पड़ेगा, एक तो गवर्नमेंट हमारी हैंड होल्डिंग करे, कुछ एक्स्ट्रा सपोर्ट दे, और दूसरा जो हमारे देखिए जो इंटरनल इम्प्रूवमेंट्स हैं इंडस्ट्री की कम्पिटिटिवनेस है, वो हमारी मैनुफैक्चरिंग प्रोसेस अगर बेटर होंगे, क्यों क्वालिटी कॉस्ट डिलीवरी में हम परफेक्ट होंगे तभी हमारा जो माल है बिक पाएगा। तो अदरवाइज गवर्नमेंट जितनी भी सपोर्ट करती रहे, अगर इंडस्ट्री कम्पिटिटिव नहीं है तो वो मटेरियल माल कभी भी नहीं बिक पाएगा और इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर पाएगी। इसके अलावा जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, नई टेक्निक्स हैं, उनको अडॉप्ट करने के लिए हम रेगुलर यहाँ सेमिनार करवाते रहते हैं और इंडस्ट्री को ये अवेयरनेस क्रिएट करते रहते हैं। राइट सर, जिस तरह से आपने बताया है कि ये प्रोडक्टिविटी एनहेंसमेंट पे भी जोर देना है, लीन मैन्युफैक्चरिंग, और साथ साथ हमें जो ये कॉस्ट कटिंग पर भी फोकस करना होगा, अपने वेस्टेजेस को रिड्यूस करना होगा ताकि हम और कॉम्पिटिटिव बन सकें। मैडम रमा जी, इफ़ यू कैन टेल अस मैम, इन ऑर्डर टू प्रमोट दीज ग्रीन प्रैक्टिसेस अमंगस्ट दी एमएसएमईज, इज देयर अ नीड टू इंसेंटिवाइज यूनिट्स सो दैट दे मूव अहेड ऑन दिस पाथ एंड अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस चेंजिंग एनवायरमेंट? Yeah, certainly, because MSME sector itself, you know, cannot adopt any new technologies or get into this green processes without the support of government. So it has to be incentivized. Even the credit has to be, like you can call it as green climate fund, which has to be introduced to the MSME sector. Certain things are happening with the government, like zero effect, zero defect, which leads to green practices, which is supported 100% by Government of India under Ministry MSME, by Quality Council of India, which is a very great move, because once they are certified as Z, you know, they are qualified to get into exports, their taxation is minimized. So these are the incentives which but we need to do a bit more, like unless we change our electrical connections and change your process, recycling, reuse of raw material, that means the process has to be changed. All this requires a technology upgradation which needs funding. The funding should come to the MSME sector with a low interest rate. What I mean, I don't ask the government to give it freely, but at least an interest subsidized, like 4-6% interest. We can afford to change and become very competitive in the market, at the same time take care of green environmental issues. So these needs to happen from the government and also from the industry. Industry should adopt the new technologies which promote green labeling. So, I think this is what I feel. Right, ma'am. Arun sahab, abhi jaise opening comment mein Ramam ji ne bataya tha, e-commerce mein aur ONDC ka bhi zikr kiya tha. Aap sir, ye jo ye open network for digital commerce aa raha hai ONDC, isko lekar kis tarah ki umeedein hain? Jaise ye keh raha hai small businesses ke liye kai sambhavnaen kholega, aur ek tarike se mana ja raha hai ki ye UPI ke baad ek agla digital revolution rehne wala hai. तो ये इसमें किस तरह से संभावनाएं दिख रही हैं और किस तरह से आप इसको बताएंगे सर? बिल्कुल, आने वाला समय डिजिटाइजेशन युग का, ये ओएसडी का युग है। हमको इसको जो नहीं अभी तक पकड़ पाए, सीख पाए, अवेयर नहीं हो पाए, उनको आज एजुकेट होना पड़ेगा, उनको इसमें ढलना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट को भी को वर्किंग स्पेस प्रोवाइड करना पड़ेगा। आज वर्क सर आपको थोड़ा सा अरुण साहब आप थोड़ा सा लाउड बोले सर, आपकी आवाज कम आ रही है सर। वर्क फ्रॉम होम के लिए स्पेस के लिए आज गवर्नमेंट प्रोवाइड करे को वर्किंग स्पेस। आज छोटा जो व्यापारी है, हम एमएसएमई के विषय में बात करूंगा, आज छोटे जो व्यापारी है उनको स्पेस में लाखों रुपए खर्चा हो जाते हैं उसको इंप्लीमेंट करने में, लैपटॉप में, वाईफाई में, इंटरनेट में। ऐसे में को वर्किंग स्पेस यदि गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है तो निश्चित रूप से
ये आने वाले समय में इंडिया मील का पत्थर साबित होगा और निश्चित रूप से तीसरी वर्ल्ड इकोनॉमी की तरफ भारत बढ़ रहा है और ये निश्चित रूप। लेकिन इसमें गवर्नमेंट को भी, जिस तरह मैंने कहा कि एमएसएमई में पेमेंट भुगतान जो है, क्योंकि एमएसएमई के पास पैसे की सबसे बड़ी, जैसी मैडम अभी बता रही थी रमा देवी जी, फंड का जो प्रॉब्लम है, तो फंड की प्रॉब्लम को एमएसएमई को स्पेशल रेट ऑफ इंटरेस्ट देके, अदर इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चलता है मार्केट में व्यापार इंडस्ट्री के लिए, लेकिन एमएसएमई के लिए स्पेशल रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड पेमेंट, आज पेमेंट 15 दिन में एमएसएमई को वापस घूम के आ जाती है, आज महीनों पेमेंट पड़ा रहता है, टेंडर होता है, टेंडर पास भी नहीं होता है तो भी वो पेमेंट वर्षों तक अटक जाता है। ऐसे में रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जो आवजा साहब बोले थे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की भी आज बहुत जरूरत है। छोटे छोटे गाँव में तहसील स्तर पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, अब हम मेड इन इंडिया और उसकी बात करते हैं, तो ऐसे में वोकल फॉर लोकल, तो ऐसे में रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत बड़ा रोल अदा करेगा कि हमको किस प्रोडक्ट में जाना है, ये गवर्नमेंट हमको गाइड करे, गवर्नमेंट के अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए जाए। ये B2B और B2C इस तरह के, जैसे चाइना में कैंटोनमेंट गोवान में लगता है, इस तरह के इंडिया के हर प्रांत में नए प्रोडक्ट की फेयर लगने से जो छोटे छोटे व्यापारी है वो हर जगह तो वर्ल्ड में नहीं जाके स्टडी कर सकते हैं, आज आजकल इंटरनेट का युग हो गया, सब लोग ऑनलाइन अवेलेबल है, फिर भी ऐसे फेयर किया जा सकता है जिससे जो छोटे छोटे प्रोडक्ट है वो उस एग्जीबिशन में जाके उसको कर सके, उसको प्रदर्शित करके। अभी हमने 40 में केन्या में बहुत बड़ा वर्ल्ड लेवल का एग्जीबिशन लगाया था, पूरे इंडिया से कई लोग गए थे, पार्टिसिपेट किए थे हर प्रोडक्ट। इस तरह के इंडिया में भी B2B और B2C फेयर की बहुत बेहतरी आवश्यकता है। पेमेंट बहुत जबरदस्त है, पेमेंट फास्ट होना चाहिए। तीसरी बात, अल्टरनेट इलेक्ट्रिक के अलावा, इलेक्ट्रिक का कई बार कोयला शॉर्टेज हो जाते हैं हमारे इंडिया में, इलेक्ट्रिक शॉर्टेज हो जाती है, पावर कट हो जाते हैं, ऐसे में अल्टरनेट LPG नेचुरल आजकल गैस पाइपलाइन चल रही है, इस तरह के इंडस्ट्री में भी पाइपलाइन बिछा दी जाए तो निश्चित रूप से हमको इलेक्ट्रिसिटी पर डिपेंड भी नहीं होना पड़ेगा और हमारी फ्यूअल कॉस्ट भी कम हो जाएगी। तीसरी बात, क्रेडिट गारंटी स्कीम फंड को भी बढ़ाना चाहिए। सबसे बड़ी बात जो एमएसएमई सेक्टर को आज फेस करने आ रही लेबर की, आज नरेगा इतना बड़ा प्रोजेक्ट पूरे इंडिया में चल रहा है, मैं हर पंच से बोलता हूँ, हर डिपार्टमेंट में आवाज उठाते हैं हम कि नरेगा को क्यों नहीं इंडस्ट्री से जोड़ दिया जाए, तो बोलते हैं कि नरेगा का पेमेंट क्या, आज तो आधार तो सब जगह लिंक है, UPI लिंक है, आधार से ऑलरेडी सब लेबर जुड़े हुए हैं, तो नरेगा को यदि उद्योग से जोड़ दिया जाए तो निश्चित रूप से जो नरेगा में वर्किंग हो रही है वो नॉन प्रोडक्टिविटी हो रही है उसको प्रोडक्टिविटी में आएंगे, उसमें निश्चित रूप से इंडिया के GDP में भी बहुत जबरदस्त इंक्रीमेंट होगा और हमारे को लेबर का जो आज प्रॉब्लम आती है, जिस तरह पिछले 2 साल अब 3 साल हम कोरोना में देखे हैं कितनी प्रॉब्लम आई, यदि नरेगा उस समय इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ होता तो ये प्रॉब्लम कतई नहीं आती, क्योंकि नरेगा श्रमिक जब माइग्रेट होकर अपने गाँव चले गए तो दोबारा वहीं के रह गए, वो दोबारा वापस अपने वर्किंग प्लेस पे नहीं आना चाहते हैं, ऐसे में नरेगा को श्रमिक, ये मेरा पॉइंट आप जरूर बताइए। और एक बहुत बड़ी बात, फिर आप मौका दे नहीं दे, GST में जो डिफरेंशिएट करके हैं, पहले हमारे पास एक्साइज में 1.5 करोड़ की छूट थी छोटे उद्यमियों को, छोटे या बड़े सभी को 1.5 करोड़ तक कोई एक्साइज नहीं लगती, आज GST में सिर्फ 20 लाख रुपया सर्विस सेक्टर में छूट है और 40 लाख रुपया ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स के लिए छूट है, ऐसे में इस छूट को खत्म कर दिया जाए, बराबर का ये डिफरेंशिएट को खत्म कर देना चाहिए और सबको बढ़ाकर, जहां हम 1.5 करोड़ का बेनिफिट ले रहे थे वहां आज हमको 0 से 18% GST देना पड़ता है, इस लिमिट को जो 20 लाख और 40 लाख को बढ़ाकर, मैं तो डिमांड करूंगा आपके चैनल के मार्फत 1 करोड़ की लिमिट GST में एग्जेम्पशन फ्री हो जाए, जिससे जो 1.5 करोड़ की हमको छूट मिलती थी इतने वर्षों से लगातार एक साइड में, उससे हम अपने नए बिजनेस को स्टार्ट करने में काफी हमको हेल्प करते जी। आहूजा साहब, आप हमें बता सकें इसी बात को हम थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, विभिन्न पहलुओं को छू रहे हैं, तो ये जो नई संभावनाएं आ रही हैं और चाइना प्लस वन के तहत हम देख रहे हैं काफ़ी इंक्वायरीज भी पीछे आई हैं, लोग दूसरे ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे हैं, डाइवर्सिफाई करने पर जोर दे रहे हैं, तो इंडस्ट्री इसके लिए किस तरह से प्रिपरेशन कर रही है? देखिए, एक जो नया कॉन्सेप्ट है या पुराना कॉन्सेप्ट ही था, अभी काफ़ी पॉपुलराइज हो रहा है, दैट इज SME IPO। सो अभी क्या है कि कोविड से पहले लोगों ने कैपेसिटी काफ़ी लगा रखी थी, बट नाउ जैसे बिजनेस स्पीड अप हो रहा है तो दे नीड एडिशनल लिक्विडिटी, और मैं देख रहा था कि अप्रॉक्सीमेटली 450 के आसपास जो SME है वो आज तक रजिस्टर्ड हुई हैं SME IPO में, और पहले ये जो था बहुत स्लो था,
तो अगर आप पिछले 10 साल का ट्रैक रिकॉर्ड देखो तो जो मैं समझता हूँ कि 50% से ज़्यादा पिछले एक दो साल में रजिस्टर्ड हुई है। तो ये सिंपल है, इजी है, जो बड़ी एक्सचेंज पे जाना काफ़ी टफ है और SME को इसको अडॉप्ट करना चाहिए। जो उनकी लिक्विडिटी के इश्यूज हैं ये काफ़ी इससे सॉल्व हो जाएंगे। बाकी जो MSME की स्कीम्स हैं बहुत सारी, उसमें जैसे कि इंटरनेशनल कोऑपरेशन स्कीम है, CLSS है, और इसके अलावा क्लस्टर डेवलपमेंट स्कीम है, इसके लिए गवर्नमेंट को मैक्सिमम, ये बड़ी अच्छी स्कीम्स हैं, बट इनके एक तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर आपको क्लस्टर डेवलपमेंट के लिए जाना हो तो सालों साल लग जाते हैं, और यहाँ आपको कोई कॉमन फैसिलिटी सेंटर लगाना है, जब तक वो जो प्रोडक्ट है वही उनकी यू कैन से मार्केट चेंज हो जाती है। सो एक तो लिक्विडिटी का भी ऐसे ही, आप बैंक के पास जाते हो, चाइना में बहुत सी कंपनीज हमें मिलती रहती हैं, चाइना की कंपनी, तो दे सेट के अगर हम आज एप्लीकेशन देते हैं तो विद इन अ वीक टाइम वी गेट द फाइनेंस। यहाँ पे आपके पास कोई ऑर्डर आता है, आपको इक्विपमेंट लगाने हैं, आपको कोई रॉ मटेरियल बल्क में खरीदना है, आपको लिक्विडिटी की सडन जरूरत पड़ गई, तो बैंक स्टेक मंथ्स ऑन मंथ बहुत टाइम लगा देते हैं। आपको ये देखा होगा कि जो MSME में NPA है उसका रेट सबसे कम है, क्योंकि छोटी इंडस्ट्री वाला कभी नहीं ये चाहेगा कि मेरी बदनामी हो, इंडस्ट्री मेरी अच्छी परफॉर्म ना करे। सो ये गवर्नमेंट को दो तीन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए, और जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट भाई हैं उनको अवेयर रहना चाहिए जो मॉडर्न टेक्निक्स आ रही हैं, नई मार्केट्स हमारे लिए खुल रही हैं, क्योंकि एवरीबडी वांट्स टू रीअलाइन इट्स सप्लाई चेन। तो हर कोई ये चाहता है कि मैं अपनी सप्लाई चेन रीअलाइन करूँ, और इंडिया में इसका मैक्सिमम एडवांटेज लेना चाहिए। जो फॉरेन में एग्जीबिशन लगती हैं उसमें इंडियन पार्टिसिपेशन बहुत कम है आज भी अगर देखा जाए तो। मैंने चाइना की मैं एग्जांपल देता हूँ, 2000 के आसपास कभी हम जाते थे तो एक दो स्टॉल चाइनीज रहते थे, अब अगर हम जाते हैं तो पूरे के पूरे हॉल उन्होंने ऑक्यूपाई किए रहते हैं, और सब इंडस्ट्री में ऐसे ही है। जो मेरे दूसरे मित्र भी हैं वो भी इसको एंडोर्स करेंगे। सो उनकी जो इंटरनेशनल कोऑपरेशन टाइप की कोई गवर्नमेंट की स्कीम है, सो अगर आप पार्टिसिपेट करते हो तो वो सारा अरेंजमेंट वो करके देते हैं और बड़ी नॉमिनल कॉस्ट पे देते हैं। सो इस टाइप की तो हमें सपोर्ट करनी चाहिए। तो सर फिर ये जो लिंकेजेस हैं, मतलब चाहे वो डोमेस्टिक ग्लोबल सप्लाई चेन के साथ आहूजा साहब हैं, तो उनको और स्ट्रेंथन करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए मतलब कई स्ट्रेटजीज पर काम करना होगा आहूजा साहब इस बदलते दौर में। ये देखो हम सब लोगों को मिलके एक डायरेक्शन में काम करना होगा। जैसे एक हमारी हर देश में हमारी एम्बेसी है, अब जर्मनी की बात करो वहाँ तो बहुत सारे कॉन्सुलेट और एम्बेसी हर बड़े शहर में हैं, तो उनको भी इंडस्ट्री की सपोर्ट करनी चाहिए, हमें मार्केटिंग में सपोर्ट करनी चाहिए कि वहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं। वो उनको जैसे वो पॉलिटिकल सिचुएशन वहाँ की जज करते हैं, वैसे इकोनॉमिकल सिचुएशन जज करके अगर वो इंडस्ट्री को सपोर्ट करते हैं और तो इससे क्या है कि काफ़ी एडवांटेज मिल सकते हैं। आप ताइवान की एग्जांपल लो, ताइवान की एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसका नाम है टाइट्रा, ताइवान इंटरनेशनल ट्रेड, तो उनका हर देश में उनका अपना एक ऑफिस है। आपको ताइवान से कुछ भी प्रोडक्ट लेना है तो दे सपोर्ट यू, दे कनेक्ट यू विद द कस्टमर्स। देखिए अपने लेवल पे हम लोग कर रहे हैं, हर कोई ट्राई कर रहा है, हम एग्जीबिशन में भी जाते हैं, हम डिजिटल मीडिया के थ्रू भी अपने प्रोडक्ट प्रमोट कर रहे हैं, मगर अगर सब लोग मिलके गवर्नमेंट, लोकल बॉडीज, इंडस्ट्रियल एसोसिएशन, लोकल इंडस्ट्रीज एंड अदर डिपार्टमेंट, हम एक डायरेक्शन में काम करें तो जो हमारे जो सपना है 5 trillion का या 10 trillion का, उसके बाद वो बड़ी जल्दी पूरा हो सकता है। अगर उद्योगपति अकेला लगा रहेगा या एंटरप्रेन्योर अकेला लगा रहेगा तो उसको टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। आइए अब हम बिल्कुल इसके एंड पर हैं, तो जैसे आपने ये समय का कमेंट दिए हैं आहूजा साहब, हम रामा जी के पास चलेंगे, उनसे हम कुछ पहलुओं को समझना चाहेंगे। मैम योर व्यू स्पेसिफिकली ऑन द वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट फॉर MSMEs एंड व्हाट एडिशनल स्टेप्स आर रिक्वायर्ड टू सपोर्ट द इंडस्ट्री, बिकॉज वर्किंग कैपिटल इज अ बिग इशू फॉर द इंडस्ट्री। मैम या I've been talking about this working capital requirement. The appraisal system of banking is totally need to be changed. It is like, you know, mostly it is a collateral based, or they require some kind of guarantee and these kind of things, you know. MSME cannot give these hard interventions.
I know working capital needs should be analyzed basing on revenues and turnover and cash flow. This is a very important aspect, you know. Many companies may not have a security aspect. I mean, like land building and other things, but they may have a good turnover. So encourage them to, by enhancing their limits. And when I was in the Prime Minister Task Force, the recommendation was turnover 20% is still going on. So that is not enough. Depending on turnover, 20% enhancement will not work. When there is a crisis like COVID, the industry could not do any turnover. But the requirement of working capital increased because there is a demand in the market. So it has to be changed. And basing on the demand, basing on the orders, the working capital enhancement has to be there. And also there should be a bridge finance. Whenever you get new order, or when there is some kind of a tender where the MSME need to apply and supply, that time the banker should come to the rescue and see that they get enhanced credit limits. Sticking to the norms and trying to slow down the growth is not advisable or recommended. It has to be a unique way of handling this sector, because there's a great potential. Sometimes, you know, because of delayed payments, industry may not show the turnovers also. But it is temporary, and that time the bank should come to the rescue. I feel that there is a lot of competition now with the private sector and public sector banks, and private sector is coming forward with the various, bridge finance and other innovative finance proposals also. And our government banks also need to take the lead and try to overcome this kind of credit, because credit is very important, as we said, you know. Credit system, if it is clogging the growth veins of MSME, the potential growth will not happen. So this one aspect, you have the TRED scheme, which was introduced with regards to payment receivable, is a good step. We are hoping that it will resolve various issues. Okay. And ma'am, one final word, though it is very important for entrepreneurs to come forward for registration, as only then they can avail benefits of various government schemes. So what is your message to the MSMEs as far as registration is concerned? In fact, it's a wonderful way of getting access to various Government of India programs, you know, Ujjami registration. We are also asking Ministry MSME to even further enhance the, incentivize this registration, linking it with the banking also. So once they are Ujjami registered, then they can enable or they can access Mudra scheme and other Stand Up India or other schemes, automatic CGT MSME automatically. So often entrepreneurs ask us what is the advantage we get if we are Ujjami registered. Participation in exhibitions, getting your subsidized programs like PMEGPY and all, they are eligible. And also, Government of India is in the proposal of getting a smart card for all Ujjami registered units. I think there is a dialogue happening. We are wishing that some kind of smart card which will enable them to access some funding immediately when their requirement is there. So Ujjami is a first step to bring unorganized to organized sector. It is very much happening, and the focus is also on rural and those who are not in a micro level, to bring them into the mainstream. Right, ma'am. And now we will take the final comment. Arun saab, aapse hum chalenge aakhri comment ke liye. Sir, ye bata sake aapke yahan par industry mein digital payments ko lekar kis tarah ke trends hain, kya aap share karenge chalte hue? डिजिटल पेमेंट निश्चित रूप से ये आने वाला युग डिजिटल पेमेंट का ही है. हमको सबको डिजिटल पे जाना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा. लेकिन छोटे छोटे जो हमारे व्यापारी हैं, उनको जो नुकसान इस ऑनलाइन मार्केटिंग से हो रहा है, उसके लिए गवर्नमेंट को एक पॉलिसी लानी पड़ेगी. उसके लिए गवर्नमेंट को अलग से टैक्स बेनिफिट देना पड़ेगा छोटे व्यापारियों को,
छोटे व्यापारियों को एक फाइनेंस भी अलग से, और इसके अलावा मैं बोलना चाहूँगा इनकम टैक्स में भी स्पेशलाइज छूट छोटे जो माइक्रो स्केल के हमारे हैं, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर में जैसा मैं बताया 6.5 करोड़ रजिस्टर्ड है, उसमें 90% माइक्रो सेक्टर में ही आते हैं, मीडियम और इसका इस्तेमाल में तो बहुत कम है, 90% आज भी रजिस्टर्ड है माइक्रो सेक्टर में। तो माइक्रो सेक्टर के लिए स्पेशल पॉलिसी लाकर इनकम टैक्स में बेनिफिट, जीएसटी में बेनिफिट, और जो छोटे डिजिटलाइजेशन होने के कारण जो ऑनलाइन मार्केटिंग होने के कारण जो नुकसान होता है उसकी भरपाई के लिए कुछ सरकार सोचे। तो इतना ही समय था, चलते हुए हम चाहेंगे बस आपकी तरफ से एक फाइनल वर्ड एमएसएमईज के लिए। आहूजा साहब, आपसे हम शुरुआत करते हैं, योर मैसेज सर फॉर द एमएसएमईज सर। मैं यही मैसेज दूंगा कि टू कम्पीट विद द वर्ल्ड हमें इंटरनल इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए, अपने जो भी प्रैक्टिसेस हैं उनको इम्प्रूव करना चाहिए, चाहे वो अकाउंट्स के रिलेटेड है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड है, उनको वर्ल्ड क्लास प्रैक्टिस से मैच करना चाहिए ताकि इंडस्ट्री ग्रो कर सके। और एमएसएमई मिनिस्ट्री को जो बजट एलोकेट किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से उसको बढ़ाना चाहिए ताकि जितनी भी स्कीम्स हैं वो इफेक्टिवली यूज हो पाए। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपकी तरफ से डॉक्टर अरुण एक संदेश ट्रेडर्स के लिए और एमएसएमईज के लिए सर। एमएसएमई को लोकल फॉर वोकल, वोकल फॉर लोकल होना पड़ेगा, पूरे इंटरनेशनल ग्रेड का मार्केट, इंटरनेशनल ग्रेड की मैन्युफैक्चरिंग करने की सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की काफ़ी स्कीमें आती है। अभी लास्ट बजट में सेंट्रल बजट में 13 स्कीम स्पेशली एमएसएमई के लिए, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगी, पीएमईजीपी, एमएसएमई सीओपी, स्फूर्ति, ईएसएपी, एटीआई, कोयर विकास योजना, खादी ग्रामोद्योग योजना, आईसी इंटरनेशनल कोऑपरेट, इस तरह की कितनी स्कीमें इस बार सेंट्रल गवर्नमेंट लाई है, लेकिन इसको धरातल पर लाने के लिए इनको अपना नोडल अफसर बना के और मैनुअल प्रोसीड्योर करके सेंटर ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर लगा के और एजुकेशन प्रोग्राम, एजुकेशन अवेयरनेस प्रोग्राम लगा के इन स्कीमों को हम छोटे व्यापारियों तक पहुंच पाए, इसी का मैं इच्छा और कामना करता हूं। राइट सर, रमा जी आपकी तरफ से लास्ट वर्ड मैम। Yeah, I think this is the right period for MSME sector. You know, the global markets are opening up, and I feel we need to strengthen our whole mechanism by improving the capacities of our sector. It is the responsibility of the entrepreneur to upgrade with regards to technology and also adopt various methods like lean manufacturing and getting into certification, quality certifications. And this what I call this is period is golden period, because there's a lot of indigenization happening with the government procurement, where defense and other sectors are they want to buy from MSME, and also there's a 25% reservation for PSUs from PSUs. We need to have a, I mean, as sir said, you know, the collaborative effort to build up our capacities and become global players. This is right, the message which I can say. Thank you. So, well, that's all the time we had. Wishing micro, small and medium enterprises the very best. Session mein participate karne ke liye Upkar Singh Ahuja ji, President CICU, dhanyavaad. Dr. Arun Agarwal, Executive President 40, aapka shukriya. And K. Ramadevi ji, President Ali, thank you very much. Aap sabhi ka shukriya. The next virtual session of MSME National Summit Season 3 will focus on motivating teams and new age skills. For now, thank you and goodbye. Namaskar.